वेलकम दोस्तों, मिक्सर मशीन को हम चेक करेंगे। सबसे पहले इसका वायर चेक करना है। वायर में देख सकते हो आप, यहाँ पर शॉर्ट हो चुका हैगा। इस शॉर्ट होने की वजह से ये ऑफ हो चुका है, मशीन चालू ऑन नहीं हो रहा है। आइए दोस्तों, इस मिक्सर मशीन को उल्टा करके इसका वायर का प्रोसेस करेंगे। दोस्तों, जहाँ से ये वायर शॉर्ट हो चुका है वहीं से इसको वायर को काटेंगे। काटने के बाद जो इसमें मिक्सर मशीन में इसका लॉक पिन डाला है, लॉक पिन डालने के बाद इसके अंदर बटन के अंदर कनेक्ट करेंगे और इसी प्रकार कनेक्ट करके इसको ऑन करके चेक करेंगे।